ईरान में मिलिट्री डो टूर्नामेंट का आगाज़ किया गया था जिसमें ईरान रशिया बेलारूस और आर्मेनिया ने हिस्सा लिया ईरानियन टीवी की फुटेज के मुताबिक सेरेमनी का आगाज़ कैशियन के इलाके में हुआ जहाँ चारों मुल्कों के लोगों ने हिस्सा लिया और वो ही इसी टूर्नामेंट को जज करेंगे इस एक्सरसाइज का नाम दो फैलकन 2022 है जिसमें यू ए वीज हिस्सा लेंगे और यू ए वी के मुख्त मुकाबले का इनका किया जाएगा इसी तरह के मुख्तलिफ़ कम्पटिशन जिनमें ड्रोन के अलावा और मिलिट्री एक्सरसाइजेज भी रखी गई हैं उनका इनका पहले हो चुका है और जिसका आगाज रूस ने सन दो हज़ार पंद्रह में किया था इस ड्रोन टूर्नामेंट का इनका इरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड यानी कि ईरानियन इनकलाबी गार्ड कर रहे हैं इसमें बहुत से एलिट फोर्सेज हिस्सा लेंगी और ड्रोन के मुख्तलफ़ तरह के तजुर्बात और आई आर जी सी एरोपेस कमांडर जनाब अमीर अली हजादा ने बताया कि टूर्नामेंट का कि जजिंग का जो क्राइटेरिया रखा गया है उसमें ड्रोन की परफॉर्मेंस और हर तरह के हालात में उनका इस्तेमाल रिकॉन्सेंस और सारे आई एस आर मिशन भी शामिल किए गए हैं इसके अलावा यू ई वीज़ को इसलिए भी इस्तेमाल किया जाएगा कि टोपों या मिज़ाइल या सरफेस टू सरफेस मिज़ाइल की प्रसिजन स्ट्राइक कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाने के लिए ड्रोन क्या किरदार अदा कर सकता है और जो ड्रोन जितना अच्छा ये किरदार निभाएगा उस पर उसको पॉइंट्स दिए जाएंगे आजकल की जंग में टोप और मिसाइल जो ज़मीन से ज़मीन मारे जाते हैं उनका सही जगह जंग लगने में ड्रोन का इंतहाई कलीदी किरदार है और ये हथियार कम पैसों के साथ साथ बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा सकते हैं दुश्मन को इस वजह से एक्सरसाइज की अहमियत और भी बढ़ जाती है ख़ासतौर पर यूक्रेन की जंग के हवाले से और जो लोग इसमें हिस्सा ले रहे हैं उनके जिस्मानी टेस्ट भी किए जाएंगे ताकि वो एक जंग के अंदर जिस्मानी तौर पे उसको सरवाइव कर सकते हैं कि नहीं और किस हद तक उसमें कामयाब रह सकते हैं इन गेम्स का मकसद सारे मुल्कों के अंदर ताल्लुक़ को बढ़ाना पीस को बढ़ाना और दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सब मुल्कों का एक मुश्तरक लाहल तय करना है जिससे और मुल्कों को दहशत गर्दी खिलाफ जंगें लड़ने में मदद मिलेगी और एक दूसरे के मुख्तलिफ तजुर्बात से फ़ायदा उठाया जाएगा जो कौन किस तरह से दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ी और जंगें लड़ी और एक दूसरे से सीखने का मौका भी मिलेगा और इस ड्रोन के अंदर ईरान सदर भी हिस्सा ले चुके हैं और इसमें ईरान के नए ड्रोन्स जो के बनाए गए उनको भी नुमाइश पर रखा जाएगा और इसी वजह से रशिया ने ईरान से काफ़ी ड्रोन ख़रीदे हैं और ये टूर्नामेंट एक तरह से शूकेस था रशिया के लिए नए ड्रोन्स ख़रीदने का और रशिया को नए ड्रोन्स दिखाने का और अमेरिका की न्यूज़ के मुताबिक रशिया इसी वजह से इस समय इस इस बहुत ज़्यादा हिस्सा ले रहा है और अपना इंटरेस्ट शो करा ताकि वो नए से नए ईरानी ड्रोन यूक्रेन की जंग में इस्तेमाल कर सके। लेकिन तेहरान ने इस खबर की नफ़ी कर दी है और उसने कहा है कि इस तरह की कोई डील रूस के साथ तय नहीं हो रही है जबकि यूएस ऑफिशल्स को ये लगता है कि ईरान और रूस ने ट्रेनिंग सेशन इन ड्रोन के ऊपर पहले ही कर लिए हैं और सिर्फ उनका बताता ऐलान बाकी है और रशियन पर्सनल की बाकायदा ट्रेनिंग मुकम्मल हो चुकी है इन ड्रोन्स के ऊपर रूस ने फरवरी के महीने में ईरान के लिए सैटेलट भी बनाई थी और आज कल की सेटेलाइट कम्युनिकेशन ड्रोन के लिए इंतहाई कलदी किरदार रखती हैं खास तौर तो पर दुश्मन की जासूसी और उसके ठिकानों को तबाह करने के लिए और सेटेलाइट कम्युनिकेशनस वाले ड्रोन को जैम करना भी बहुत मुश्किल होता है और आप अपने मुल्क में बैठे बैठे हज़ारों किलोमीटर दूर तक भी अपने ड्रोन को ऑपरेट कर सकते हैं दुश्मन के इलाक़े के अंदर इस वजह से रूस की ईरानी ड्रोन में दिलचस्पी की एक ये वजह भी बहुत ज्यादा सामने आ रही है और जबकि हम देख चुके हैं कि तुर्की के बरख्तारू टी ड्रोन ने रूस का इस जंग में कितना नुकसान किया है